Good morning, students. In the last session, we discussed about the integrated rate equation for the first order and zero order reactions. Now let's consider the first order gas phase reaction also. For example, A जो है gaseous reactant, that is converted into B and C gaseous products. Let P जो है I जो है, that is the initial pressure of A, B and A, and P T जो है, that is the total pressure of the at time T. Integrated rate equation are such a reaction can be derived. For example, total pressure क्या है हमारे पास, जो हमारे पास A component, B component, C component, इन सब का जो pressure units होंगे, so total pressure that will be the total pressure P T. Now these are the partial pressures of A, B and C. P, A, P, E, B, P, B and P, C are the partial pressure of A, B and C respectively. If X atmosphere is the decrease in the pressure of A at time T, जैसे जैसे with the passage of time, the pressure of reactant A will decrease. For example, X atmosphere decrease कर रहा है. And at time T, and one mole of each B and C is being formed. The increase in pressure, B or C ka pressure will increase and the pressure of A will decrease. So we can say same X atmosphere, जितना उसका decrease हुआ उतना उनका increase हो गया. A जो है, that is forming B and C, this is the initial pressure, products were not there, so zero atmosphere. Here after at time T, X atmosphere decrease, there is a moles formed, so there is increase of the pressure X atmosphere, so PI is the initial pressure at time T zero. Total क्या हो जाएगा हमारे पास, total हमारे पास ये आ जाएगा, this total जो है, this will be the total pressure, so it comes out to be PI plus X. X क्या है हमारे पास, X आ जाएगा, X की value हम निकाल सकते हैं इससे, P total minus P initial, where PA क्या है, partial pressure of A, partial pressure of A क्या आ जाएगा हमारे पास, total pressure minus X, टोटल प्रेशर उसका आ जाएगा हमारे पास, सो दिस कम्स आउट टू बी टू पी इनिशियल माइनस पी टोटल. नाउ वी कैन फाइंड आउट द जो हमारे पास एट टाइम टी, वी कैन फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ रेट कांस्टेंट अप्लाइंग द रेट इक्वेशन फॉर द फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन 2.303 टी अपॉन टी लॉग इनिशियल अपॉन द आर ज़ीरो अपॉन आर था हमारे पास मोलर कंसनट्रेशन, हेयर इनिशियल अपॉन द कॉम्पोनेंट को जो हमने निकालना है, सो वी कैन पुट द वैल्यू एंड वी कैन फाइंड आउट द प्रेशर, वी कैन फाइंड आउट द रेट कॉन्स्टेंट फॉर द फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन ऑफ द गैसियस फेज. नाउ दिस इज एन एग्जाम्पल, यू जस्ट गो थ्रू दिस एग्जाम्पल, इफ़ यू फाइंड एनी डिफिकल्टी यू कैन आस्क मी देन. नेक्स्ट हमारे पास क्या आ जाता है, नेक्स्ट है हाफ लाइफ पीरियड ऑफ ए रिएक्शन. What is half-life? As the word indicate, half-life means the half of the initial concentration reactant की जो है, half reaction की concentration जो है 50% रह गई है, ठीक है. So इसमें आ गया हमारे पास, in which the concentration of reactant is reduced to one half of the initial concentration. अब zero order, first order, these two equations are very important. So in case of zero order reaction, हमारे पास K क्या है, R naught minus R upon T है, टी बिकम्स हाफ, सो इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन जो है आर ज़ीरो थी, तो ये कितनी रहेगी, ये भी हाफ रह गई है एट टाइम टी, सो आर विल बी हाफ ऑफ द इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन, राइट. सो रेट कॉन्स्टेंट क्या बिकम, इट विल बिकम आर नॉट माइनस हाफ ऑफ द आर नॉट टी हाफ, दैट बिकम्स एट आर नॉट अपॉन टू के. सो टी नॉट आ गया हमारे पास, टी नॉट टी हाफ जो है, दैट विल बी आर नॉट अपॉन टू के. It means half-life period जो है, that is directly proportional to the initial concentration, ठीक है, and inversely proportional to the rate constant, ठीक है जी. For the first order की हमने equation लिख दी, half-life की बात करेंगे, so in concentration जो है, that becomes half of the initial concentration. अब equation क्या बन जाएगी, ये भी half हो जाएगा हमारे पास, right, R naught upon टू, आर नॉट आना चाहिए यहाँ पे, ठीक है, इट बिकम्स आर नॉट, आर नॉट कैंसिल हो गया, लॉग टू, लॉग टू की वैल्यू जो है 3010.3010 होती है, सो दिस कम्स आउट टू बी, मल्टीप्लाई कर देंगे, सो दिस कम्स आउट टू बी टी हाफ इज इक्वल टू 0.693 अपॉन के. इट मीन्स देर इज़ नो कंसनट्रेशन, कंसनट्रेशन टर्म कोई नहीं है,
So this is in case of first order reaction. Half life period of a reaction is independent of the concentration, initial concentration. So this is 0.693 upon k. So first order reaction, half life period is constant, that is independent of initial concentration. ठीक है जी. अब हमारे पास ये आ गया, this is half life period. इसके on the basis of half life period there is definitely going to be a question. 90% chances are there that there will be a question. First order reaction found to have a rate constant. ये है हमारे पास, find the half. Rate constant k की value दे दी, first order की हमने equation लगा दी. ठीक है, k की value लगा दी और half हमने निकाल लिया, t half हमने निकाल लिया, half life period हमने निकाल लिया. Show that in a first order reaction time required for the completion of 99.9% is 10 times of half life of the reaction. पहले हमने फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन की इक्वेशन लिखेंगे, राइट. फिर हम जो है उसमें जो है वी कैन, बिकॉज इट इज़ 99.9% इज़ द 10 टाइम्स ऑफ द हाफ लाइफ पीरियड, हाफ लाइफ ऑफ द रिएक्शन. इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन विल रिमेन द सेम एंड जो आर है दैट इज़ 99.9%, आर नॉट माइनस 0.999. इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन इतनी कम हो गई, सो दिस कम्स आउट टू बी 2.3. ये हमारे पास क्या आ जाएगा, 0.001 आ जाएगा, 10^3 आ गया हमारे पास. लॉग एक्स रेज टू द पावर एन, सो इट बिकम्स एन लॉग एक्स. ठीक है, तो ये जो है दिस इज आर द फॉर्मूला, दिस इज अ फॉर्मूला. तो ये हमारे पास 3 log 10 आ गया, log 10 इज इक्वल टू 1, सो दिस कम्स आउट टू बी 6.909 अपॉन k. अब ये t की वैल्यू हमने निकाल ली. अब हमने फॉर हाफ लाइफ ऑफ ए पीरियड, इसके लिए हम क्या करेंगे, वी कैन फाइंड आउट 0.693 अपॉन k t अपॉन t हाफ, कंपेयर कर लेंगे, सो दिस कम्स आउट टू बी हाफ टाइम. ये हमने पहले निकाल लिया था, फिर हमने t निकाल लिया, t अपॉन t हाफ कंपेरिजन करना है बिकॉज हमने, सो इट मीन्स दिस इज़ अ 10 टाइम्स ऑफ द, इट इज़ 10 टाइम्स ऑफ द हाफ लाइफ ऑफ द रिएक्शन. तो ये हमें जो है वी हैव टू, देर आर क्वेश्चंस रिगार्डिंग दिस हाफ लाइफ पीरियड ऑफ अ रिएक्शन. सो फर्स्ट ऑर्डर, जीरो ऑर्डर रिएक्शंस, रेट इक्वेशंस एंड हाफ लाइफ रिलेटेड टू द हाफ लाइफ पीरियड ऑफ रिएक्शन, देर इज डेफिनेटली अ क्वेश्चन फॉर दिस. अब हमारे पास क्या आ जाएगी, ये आपको यूनिट्स दे दी हैं उसने कि सारे आप किस तरह से, दिस आर द समराइज कर दिया है, टेबल बना दिया उसने. ठीक है, नाउ व्हाट इज सूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन. सूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन क्या है हमारे पास, इट मींस इसका क्या है हमारे पास कि व्हेन वन ऑफ द रिएक्टेंट इज प्रेजेंट इन लार्ज एक्सेस एंड इट, और इसमें जो है देयर इज नो चेंज इन द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ दैट रिएक्टेंट, इट इज़ प्रेजेंट इन लार्ज एक्सेस एंड देर इज़ नो चेंज इन द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ दैट पर्टिकुलर रिएक्टेंट. सो इट सीम्स एट द रिएक्शन इज ऑफ हायर ऑर्डर बट इट इज़ एक्चुअली ऑफ द लेसर ऑर्डर. ठीक है जी, ड्यूरिंग द हाइड्रोलिसिस, हाइड्रोलिसिस हमने कर लिया, हाइड्रोलिसिस ऑफ द इथाइल एसीटेट इन द प्रेजेंस ऑफ वाटर. ठीक है, दिस फॉर्म्स एसिटिक एसिड एंड इथाइल एल्कोहल. अब हमारे पास जो है रेट क्या आ जाएगा, रेट कॉन्सेंट्रेशन इन दोनों की कॉन्सेंट्रेशन पर डिपेंड कर रहा है, राइट. एंड वाटर जो है टेकन एज अ कॉन्स्टेंट, इट इज़ प्रेजेंट इन लार्ज एक्सेस एंड दिस कॉन्सेंट्रेशन डज नॉट चेंज ऑलमोस्ट, सो इट मीन्स इट ऑलमोस्ट रिमेन्स कॉन्स्टेंट. सो रेट जो है दैट डिपेंड्स अपॉन द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द मोलर कॉन्सेंट्रेशन ऑफ इथाइल एसीटेट ओनली. सो इट मीन्स के क्या है, के डैश वाटर, दैट इज़ द कॉन्स्टेंट आ गया हमारे पास. एंड द रिएक्शन बिहेव्स एज फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन, सच रिएक्शन आर कॉल्ड सूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन. इट सीम्स टू बी हायर ऑर्डर बट इट इज़ ऑफ लेसर ऑर्डर. इसी तरह से हाइड्रोलिसिस ऑफ शुगर दैट फॉर्म्स ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज, सो इट डिपेंड्स अपॉन द ओनली द केन शुगर, मोलर कंसनट्रेशन ऑफ शुगर ओनली नॉट वाटर. सो दीज आर द सूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन. अब हमारे पास क्या आ जाता है, फॉर एग्ज़ाम्पल दिस इज़ द एग्ज़ाम्पल गिवन, हाइड्रोलिसिस ऑफ मिथाइल एसीटेट जो है इन एक्वा सोल्यूशन हैज़ बीन स्टडीड बाय टाइट्रेटिंग. ये हमारे पास उसने डेटा दे दिया, डिफरेंट टाइम्स पे दे दिया, 0, 30 मिनट्स, 60 मिनट्स, 90 मिनट्स पे मोलर कॉन्सेंट्रेशन ये ऐसे डिक्रीज हो रही है मोलर कॉन्सेंट्रेशन, राइट. शोज दैट इट फॉलोज अ सूडो
show that it follows a pseudo first order reaction as the concentration of water remains nearly constant during the course of the reaction. What is the value of k dash in this equation? Rate जो है हमारे पास k dash आ गया. k dash क्या था हमारे पास? Molar concentration of water also. So k molar concentration of water. So acetic ethyl acetate, this is methyl acetate and water. For pseudo first order reaction, the reaction should be first order with respect to ester when water is constant. First order आना चाहिए. अब हमारे पास क्या है? k की value for first order के initial upon the final concentration. k क्या है? k dash molar concentration of water. अब हमने उसमें minutes बता दिए, 0, 30, 60, 90, ये molar concentrations आ रही है हमारे पास. अब इनकी वैल्यूज़ अगर हम पुट करते जाएंगे डिफरेंट टाइमिंग्स के ऊपर वैल्यू लगाते जाएंगे और टी की वैल्यू लगाते जाएंगे तो हमारे पास जो मोलर कॉन्सेंट्रेशन है उसके अकॉर्डिंग जो है रेट, यू कैन सी रेट जो है दैट इज़ ऑलमोस्ट कॉन्स्टेंट. सो दिस इज़ द फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन आ गया हमारे पास. सूडो नाउ इट कैन बी सीन दैट के डैश इज़ कॉन्स्टेंट इज इक्वल टू दिस दिस दिस. के डैश की वैल्यू हमारे पास ऑलमोस्ट कॉन्स्टेंट आ रही है, राइट? सो इट इज़ सूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन. ठीक है जी. अब हम वी कैन नाउ डिटर्मिन के फ्रॉम के डैश वाटर. ये आ गया के डैश क्या है हमारे पास? ये 55 ये दिया हुआ है, ऑलरेडी गिवन है. दिस इज़ 2.004 इंटू 10^-3 पर मिनट. सो के डैश क्या आ जाएगा हमारे पास? दिस कम्स आउट टू बी दिस. ठीक है जी. तो ये हमारे पास जो है दिस इज़ डिवाइडेड बाय दिस एंड दिस कम्स आउट टू बी 3.64 इंटू 10^-5 मोल्स पर मोल लीटर पर मिनट. नाउ दीज आर द इनटेक्स्ट क्वेश्चन. ट्राई दीज टू क्वेश्चंस सो दैट इफ यू फाइंड एनी डिफिकल्टी देन वी कैन डू इट अगेन. ठीक है. दिस इज योर होमवर्क. आपने आज ये क्वेश्चंस करने हैं पहले तो. नाउ नेक्स्ट हमारे पास क्या आ जाता है? These questions are very important. I'll give you another questions also. Some more questions for practice and you will do it. Next time, so we have discussed, right now we discussed about the half-life period of a reaction. Gaseous phase reactions के लिए किया हमने first order reaction. फिर हमने जो है half-life period of reaction किया. Half-life period के बाद हमने for zero order, for first order reaction उसमें किया. एंड देन वी डिस्कस्ड अबाउट द सूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन. दिस इज अबाउट द टुडेज टॉपिक एंड दीज टू क्वेश्चंस यू विल डू इट. एंड फ्रॉम द एनसीईआरटी बुक वी विल आई राइट द क्वेश्चन नंबर्स. यू विल डू दैट ऑल्सो. ट्राई टू डू दैट ऑल्सो सॉल्व.